गाइस ये हमारे पास जेब्रॉनिक का सबवूफर। इसमें लाइटिंग की प्रॉब्लम है। जहाँ पे इस सेटअप में लाइटिंग उन्होंने दिखाया इस बॉक्स के ऊपर, तो जहाँ पे इसकी लाइट नहीं जगती तो हम लाइट के कनेक्शन डालेंगे। तो मॉडल नंबर आपको मैं दिखा दूँ इसका। इसका मॉडल नंबर है इंडियाई VTR UCF। तो इसका हम लाइटिंग सेटअप करने वाले हैं। तो कहाँ से कनेक्शन करेंगे तो चलिए देख लेते हैं। मैं आपको इसमें 6.5 इंच का स्पीकर मिल जाता है सबवूफर के लिए, बाकी 4 आउटपुट मिल जाते हैं। तो और लाइटिंग के लिए भी है, इसके जो छोटे वाले होते हैं स्पीकर उसमें मिल जाते हैं लाइटिंग। तो इसको हम खोल के सेटअप कर लेते हैं। आगे से खोल के दिखा दूं इसके जो लगा है। तो ये देखिए इसकी मेन बोर्ड आ गई कनेक्शन वाली। तो ये लाइटिंग की बोर्ड है, इन्होंने कनेक्शन दिए हैं। तो ऑन करके दिखा दूं मैं आपको स्विच को। ऑन किया है मैंने स्विच को, तो लाइटिंग दिखा दूं। इसमें कोई कोई लाइट जग रही है, वो भी कम में। ये इसकी ऑक्स वाली जो मेन है, रिसीवर वाली BT वाली मॉड्यूल, वो वाली बोर्ड है। तो पीछे इसके इनपुट वाली होगी। तो हम चेक करेंगे, लाइटिंग खोल के दिखा दूं कितनी लाइट है इसके अंदर। ये ब्लू की लाइट जग रही है, बाकी नहीं जग रही। तो मैं दिखा दूं, इधर से भी किया है। तो मैं अगर इसको, ये इसकी लाइटिंग के कनेक्शन आ गई। ये ग्राउंड और बी जो बैटरी वाली पॉजिटिव। तो हम इसके सबवूफर की सप्लाई से लेंगे, जहाँ से बेस बजेगा तो इसकी लाइटिंग चेंज होगी। तो मैं आपको खोल लेते हैं पीछे से भी। ये दिखा दी इसकी मेन बोर्ड सबवूफर वाली। तो TDA 2050 के IC लगे हैं इसमें 4 TDA 2050। 2 सबवूफर के लिए होंगे, बाकी 2 मैनुअल छोटे स्पीकर आते हैं 10 वाट के लिए। ट्रांसफार्मर लगा है इसमें 14 वोल्टेज का, 3 एम्पेयर का, 7 के 2 सप्लाई। इसमें भी 7 आती है, इसमें भी 7 आती है, इसमें 0 आती है। तो उसके बाद दिखा दूँ, ये इन्होंने लाइटिंग के लिए दिए है 7805 लगा, एक 5 वोल्टेज आउटपुट के लिए। तो सबवूफर लगा इसमें 50 वाट का, 8 ओम का स्पीकर लगा है। तो इसी के हम 2050 IC से एक लेंगे वायर, तो पीछे से कनेक्शन से। तो मैं थोड़ा रूम में जाकर करता हूँ इसको अंदर। अभी कोई लाइट नहीं जग रही, तो कभी कभी जलती है थोड़ी थोड़ी लाइट। तो मैं बेस के ऊपर रखा मैंने, ये देखिए इस टाइम जगती है कार्टून सीरीज में। तो हम इसमें सेट करेंगे। तो आपको खोल के इसका, ये आगे इसकी मेन कनेक्शन। तो साइड से मैं आपको दिखाता हूँ। TDA 2050 के 4 सेट लगे हैं इसमें, 2 सबवूफर, 2 स्पीकर के लिए। बाकी ये 7805 लगा है मैनुअल BT मॉड्यूल के लिए। ये लगा इसमें 4558D जो होता है बेस फिल्टर के लिए, लो बेस फिल्टर के लिए। ये लगा है 4558D। तो अब हम इसको, इसके कनेक्शन से वायर निकालते हैं। पहले सर्किट के निकाल लेते हैं LED सर्किट से। मैंने सभी के कनेक्शन को एक साथ निकाल दिया है। आगे से दिखा दो आपको, ये लाइट है। तो ये रेसिस्टर लगे हैं इसकी सीरीज में वोल्टेज कम करने के लिए। तो अभी ये ब्लिंक वाला मैं कनेक्शन दूंगा। तो ये इनकी वायरिंग आ गई, सभी को मैंने एक साथ कर दिया है। 5 की सीरीज है ये। तो मैंने ये वायर निकाल ली है। आगे मैं बेस के साथ चेक करूंगा उसके बाद, नहीं तो TDA 2030 IC से लूंगा। ये कोई बेस पर कोई ब्लिंक नहीं कर रही, तो मैं बेस के साथ लगा दूँ। तो अब मैं बेस से ली थी मैंने लाइट, तो मैं पीछे से लूँगा। बेस में थोड़ा बेस फट जाएगा, तो मैं बिना फिल्टर के लूँगा सीधे IC से। तो मैं देख लेता हूँ। तो ये आगे इसकी पिन 5 पिन है, ये 2 आगे इसके आउटपुट के लिए। तो मैं इन IC में से कहीं से भी आप ले सकते हैं। तो मैं सिंपल इसकी 4 नंबर वाली पिन में लूँगा, 1 2 3 4 5। तो 4 नंबर वाली में से लेकर देखता हूँ। तो देखिए
तो लाइट मर गई है, तो मैं वॉल्यूम बढ़ा के दिखा दूं। तो देखिए यहाँ से लिया मैंने फोन नंबर वाली पिन से। मैं सोल्डरिंग के बाद आपको दिखाता हूँ सेटअप करके। के साथ साथ मैंने डायोड लगाया है IN 4004007। तो इससे वोल्टेज थोड़ी कम होगी, तो आप रेजिस्टेंस यूज़ कर सकते हैं, तो उससे लाइट आपकी ख़राब नहीं होगी, तो बोर्ड पे भी लोड नहीं पड़ेगा। तो उसके बाद मैं आपको सेटअप बंद कर लेता हूँ, इसको तो लाइट टेस्ट कर लेता हूँ। तो चेक कर लेता हूँ, BT से मैं चला रहा हूँ ब्लूटूथ से। देखिए लाइट से इसकी ब्लिंक कर रही है। इसकी वॉल्यूम पे लाइट ब्लिंक करेगी, वॉल्यूम के बिना नहीं करेगी बेस पे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर कर दे, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दे। अगर आप ऐसे मॉडिफाई करना चाहते हैं तो मेरे को कमेंट में बता दें, तो मैं बता दूंगा आपको। थैंक्स फॉर वॉचिंग।